ओम नमस्ते मु पीताम्बर साहू जोग गुरु। आज समस्या हूँ थंडा कफ ये प्राय समस्त भितर लगी रही। अनुलोम विलोम प्राणायाम करंतु ता सहित गिलोई जहाँ को गुड़ुची बोली कह जाए गिलोई डांग को छेचिकी रस को पींतु। जदि आप गिलोई पाऊना टैबलेट्स फॉर्म रे मिलूँ भी नियंतु, जूस फॉर्म ताकू नियंतु। तुलसी पत्र एवं 7टा तुलसी पत्र 5टा लवंग को छेचिकी गोटे ग्लास पानी पकई फुटेकी अधा ग्लास कर पींतु।